के लिए दूध पी के आना, दूध पी के, चाहे डिब्बा का चाहे अपने माई का, लेकिन आने से पहले नाम रट लेना, सागर सागर सागर। बच गया साला। भाव कभी अपने दुश्मन की पीठ पे वार नहीं करता है। जाने दो साले। सर उठाता है, उसका सर चिता की राख बनकर उसके घर पहुंच जाता है। ये सब कुछ तो सिर्फ एक नमूना था। आकाश आकाश सागर सागर आकाश आकाश आकाश। सागर सागर सागर।
सागर सागर सागर